गुड आफ्टरनून, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो ऑन योर रिक्वेस्ट वी आर कन्वर्टिंग ऑल इंग्लिश ओनली वीडियोज इंटू हिंदी एंड इंग्लिश एंड दिस प्रोसेस इज नाउ गोइंग ऑन फॉर 1 week. टूडे वी आर कन्वर्टिंग दिस वीडियो, दिस इज 8th वीडियो एंड द नेम ऑफ टॉपिक इज डीमोनिटाइजेशन. With this now in bilingual playlist, we will have 163 videos and English only playlist will have 33 videos, and gradually we will convert these 33 videos also in Hindi and English so that all users can take the advantage of these videos. And while converting from English to Hindi and English version, that is bilingual version, we are updating the contents also. If there are some changes in between, I am doing that also so that you have latest information on that. So today's topic is demonetization. Now, first thing is, what is demonetization? Demonetization means scrapping of legal tender status of any currency note. This was done on 8th November 2016 at 8 p.m. The next question comes, what we mean by legal tender? Legal tender means it is a currency which is in shape of paper that can be used for purchase of certain goods or rendering of certain services. That means if in lieu of this paper, if some exchange value comes, this is called legal tender. And the moment we withdraw this status, that means the people will not be able to buy goods from that paper, or they will not be able to get services by giving that paper. But that value of that paper can be replaced by another paper by the note issuing agency. And that's why you must have seen during demonetization, although these currencies were not acceptable in market, but this was acceptable for deposit in the account, and from account the people were provided new currency notes, and these currency notes were the legal tender. So the moment a country withdraws the legal tender character of any currency, the holder of that paper can get the replacement value, but he cannot use that paper as medium of exchange in market. That means from people to people transaction cannot happen. But people and the note issuing agency can devise a mechanism of providing replacement of that paper. And that you must have seen at that time, the government allowed the people to deposit this currency in their accounts. Initially, over the counter exchange was also done. Later on, it was done through accounts just to know who are the people those are possessing these currency notes. Then another question comes, what was the objective? Now in case of objective, there was one stated objective at the launch of this demonetization and it was changed subsequently. The first objective stated was to curb the black money. Second objective stated was to curb extremist and illegal activities. And the third was stated as optimize collection of tax. Later on, it was also said that the purpose is to optimize online banking or cashless banking. For that, lot of publicity was done by the government. The purpose is people should use other means other than cash, and it should come in their habit, because for a brief period of time, that currency is not acceptable in market.
Next question comes, how much currency was scrapped? Rupees 15.42 lakh crore rupees were scrapped. How much was deposited back? As per the information, although no exact figures were released by the government, it is said almost entire money came back into the banks. So the initial estimate that only 95% will come or 95% will come has not happened. In fact, the entire money came back into the system. Now, sometimes some people say whether it was successful or unsuccessful. As government has not released any statistical data on all the stated objectives, so it is very difficult to judge whether it was successful or not. The data as related to black money is not available. Data as related to reduction in extremist and illegal activities due to currency demonetization is not available. And regarding collection of taxation is also no data is available. But yes, cashless banking has improved. Thereafter, some people are now having habit of using credit cards or online instruments. Use of UPI is growing day by day. Now, all these things we are covering from examination point of view. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. 197 वीडियोस की मेरी प्लेलिस्ट थी बैंकिंग एंड फाइनेंस की. अब इसमें कई हमारे जो सब्सक्राइबर थे उनकी डिमांड थी कि सर आप कुछ वीडियो जब हम देखते हैं ना खाली इंग्लिश में हमें दिक्कत होती है, आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में दे दो. अब वास्तव में उस समय भी बहुत मेरी वीडियोस ऑलरेडी हिंदी और इंग्लिश में थी, पर क्योंकि ये 3 साल से सिलसिला चल रहा है तो शुरू की कुछ वीडियोस खाली इंग्लिश में थी, लगभग 42 हम कह सकते हैं या थोड़ी ज़्यादा भी हो सकती हैं. तो फिर मैंने एक आपके लिए वाया मीडिया बनाया कि मैंने इस प्लेलिस्ट को 2 हिस्सों में बांटा. इंग्लिश ओनली वीडियोस को हम अलग प्लेलिस्ट में ले गए और हिंदी और इंग्लिश वाली वीडियोस को हमने आपको अलग प्लेलिस्ट में डाल दिया. अब हम धीरे धीरे जितनी भी इंग्लिश ओनली वीडियोस हैं उसको हिंदी में और इंग्लिश में कन्वर्ट करके नया वीडियो अपलोड कर रहे हैं और उसको जो हमारी मेन प्लेलिस्ट है उसके अंदर ऐड करते चले जा रहे हैं. तो इस वीडियो के साथ अब टोटल आपकी वीडियोस हो गई 163. 5 से 10 वीडियो रोज देखिए, एक्सटेंसिव आपकी तैयारी हो जाएगी. और आज का ये वीडियो बनने के बाद इंग्लिश ओनली वीडियोस की संख्या घटकर रह जाएगी 33. तो अगले 30 दिन में हम ये सारी वीडियोस हिंदी इंग्लिश में कर डालेंगे आपके जो आने वाले एग्जाम्स हैं उससे पहले. आज का हमारा विषय है डीमोनेटाइजेशन. तो पहला प्रश्न ये, डीमोनेटाइजेशन है क्या? डीमोनेटाइजेशन का अर्थ है स्क्रैपिंग ऑफ लीगल टेंडर स्टेटस ऑफ करेंसी. किसी भी करेंसी का अगर हम लीगल टेंडर करेक्टर रिमूव कर देते हैं तो उसको डीमोनेटाइजेशन कहा जाता है. ये कब हुआ? 8/11/2016 को. लीगल टेंडर होता क्या है? लीगल टेंडर का मतलब है ऐसी करेंसी जो पेपर फॉर्म में है जिसको ये मान्यता प्राप्त है कि वो चीज़ों को खरीदने के लिए, वस्तुओं के खरीद फरोख्त के लिए या सर्विसेज के लिए एक्सचेंज ऑफ वैल्यू के रूप में इस्तेमाल की जा सकती है, ये उस एजेंसी के द्वारा अधिकृत है, तो वो लीगल टेंडर है. तो जब हम ये उसका करेक्टर वापस ले लेते हैं, छीन लेते हैं, तो उसका असर ये होता है कि अब इस पेपर के थ्रू आप बाजार में कोई सामान नहीं खरीद सकते और ना किसी दूसरे को आप दे सकते हो सामान खरीदने के लिए और ना इसके थ्रू कोई सर्विसेज प्राप्त कर सकते हो. पर उससे इसकी वैल्यू खत्म नहीं होती है. तो जिस एजेंसी ने इसको इश्यू किया है वो इसकी वैल्यू आपको किसी और रूप में वापस कर सकती है. तो जब ये डीमोनेटाइजेशन हुआ तो उस समय उसका रूप उन्होंने क्या बताया कि आपको पुराने करेंसी नोट लेके बैंक में जाने हैं, कुछ अमाउंट तक आपके ओवर द काउंटर एक्सचेंज हो जाएंगे नए करेंसी नोट में और बाकी आप अगर अपने अकाउंट में डालेंगे तो वहां से नए करेंसी नोट आप निकाल सकते हैं.
तो इसके क्या तरीका होगा ये भी गवर्नमेंट या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भारत में ने डिसाइड किया। अब अगला प्रश्न इसमें आता है कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, आखिर किया क्यों। तो जो शुरू में ऑब्जेक्टिव बताए गए थे उसमें मुख्य था ब्लैक मनी को रिड्यूस करना, दूसरा था एक्सट्रीमिस्ट और इलीगल एक्टिविटीज को रिड्यूस करना, और तीसरा था कलेक्शन ऑफ टैक्स को बढ़ाना। बाद में इसके अंदर कुछ ऑब्जेक्टिव ऐड किए गए, जैसे कैशलेस बैंकिंग करना, कैशलेस इकोनॉमी बनाना ताकि अधिक से अधिक लोग कैश की बजाय ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करें। कितना अमाउंट था ये जो डिमोनेटाइजेशन हुआ, वो था 15.42 लाख करोड़। कितना पैसा बैंकों में जमा हो गया, आरबीआई ने एग्जैक्ट आंकड़े नहीं दिए पर यह माना जा रहा है लगभग सारा पैसा जमा हो गया। अब कई बार ये पूछा जाता है कि क्या इसका ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ, कोई फायदा हुआ देश को। तो इसके बारे में सरकार ने कोई भी अधिकृत घोषणा नहीं की है, तो इसलिए एज ए कैंडिडेट हम इस पर कमेंट नहीं कर सकते। जैसे कोई ऐसा आंकड़ा नहीं है जिससे पता लगे ब्लैक मनी कम हुई या बढ़ी, ऐसा कोई आंकड़ा नहीं है जिससे कि एक्सट्रीमिस्ट और इलीगल एक्टिविटीज में क्या फर्क आया। इसके अलावा ऐसा कोई आंकड़ा नहीं है कि टैक्स कलेक्शन में इसका क्या असर हुआ। पर कैशलेस बैंकिंग बढ़ी, ये आंकड़ा उपलब्ध है। यूपीआई के थ्रू लोगों को ट्रांजेक्शन करने की संख्या बढ़ी है, क्रेडिट कार्ड के यूसेज की संख्या बढ़ी है, और वैलेट्स के थ्रू ट्रांजेक्शन करने की संख्या बढ़ी है, ये जरूर हमारे सामने है। तो जब हम एग्जाम में जाते हैं तो हमें ये पूरा ध्यान रखना है कि जो ऑफिशियल वर्जन है वो हमें पता होना चाहिए ताकि हम उसका फायदा उठा सकें। गॉड ब्लेस यू ऑल।